हेलो फ्रेंड्स, मैं सिद्धार्थ कश्यप आपके चैनल माय लाइफ वीडियोस पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईटीआई ट्रेड मैकेनिक रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनर के क्वेश्चन पेपर के बारे में। इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक पूरा क्वेश्चन पेपर बताऊंगा, जिसके अंदर मैं बताऊंगा इसमें किस टाइप के क्वेश्चन होते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन होते हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन आता है, कौन से नंबर का कितना क्वेश्चन आता है, ठीक है, और टोटल कितने घंटे का पेपर होता है, ठीक है। इस पेपर को देखने के बाद आपको एक तरीके का आइडिया हो जाएगा कि मतलब मैकेनिक रेफ्रिजरेटर एंड एयर कंडीशनर के अंदर किस टाइप का पेपर आता है, ठीक है। इसके अंदर थ्योरी का और एप्लीकेबिलिटी स्किल दोनों पेपर मिक्स है, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज बता दूं, वीडियो शुरू करने से पहले मेरा जो चैनल है माय लाइफ वीडियोस आईटीआई के रिलेटेड है, जिसमें आपको टोटली एग्जाम्स के क्वेश्चन मिलेंगे, चाहे 10th 12th क्लास हो, कोई भी क्लास हो, ठीक है। और अगर आपने मेरे चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए रेड बटन पर टिक करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने की कोई चार्ज नहीं है, उसके पास दिए गए बेल बटन को क्लिक कर दीजिए ताकि आपको वीडियो को नोटिफिकेशन मिल जाए कोई भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं, ठीक है। और अगर आपको पेपर चाहिए, अगर आपको पेपर देखना है या डाउनलोड करना है तो नीचे लिंक दे रखी है, उस लिंक पे आप जैसे ही टिक करेंगे आप इस पेपर तक पहुंच जाएंगे। अगर इस पेपर से रिलेटेड कोई भी आपको डाउट है, कमेंट करके आप मेरे को नीचे बॉक्स में बता सकते हैं, उसका मैं आपको जवाब दे दूंगा। अगर आपको आईटीआई के किसी दूसरे ट्रेड के पेपर चाहिए तो आप उसका भी मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं, मैं वो पेपर भी आपको अवेलेबल करा दूंगा। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, ये पेपर अच्छा लगा, इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है, अगर इस पेपर से कुछ आपको सीखने को मिला है तो प्लीज दोस्तों इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। एंड में मैं आपको ये कहूंगा, थैंक्स टू वॉचिंग योर चैनल माय लाइफ वीडियोस।